हम इस टाइम हिमाचल में मच्छयाल जगह है वहाँ पर हैं। यहाँ पर बहुत मछलियाँ पाई जाती हैं और ये मान्यता है कि इन मछलियों को खाना खिलाने से आदमी की हर मनोकामना पूरी होती है। तो ये हिमाचल प्रदेश में बहुत सुंदर जगह है। ये देखिए कितनी मछलियाँ हैं। इससे नीचे भी बहुत बड़ा एक मछलियों के लिए तालाब है और ये नेचुरल पानी है। ये इस पानी में कोई मिलावट नहीं है, बहुत अच्छा पानी है, शुद्ध पानी। और ये मछली देखिए कैसे जो है यहाँ पे खाना खा रही है, देखिए।